आपने अक्सर एक बात नोटिस करी होगी कि रेस्टोरेंट में मिलने वाली पालक और घर पे बनने वाली पालक में कुछ अंतर होता है। पालक को दो तरीके से तैयार किया जाता है, लेकिन रेस्टोरेंट की पालक का स्वाद हमेशा अलग क्यों होता है, हटके क्यों होता है। आज हम जानेंगे रेस्टोरेंट स्टाइल पालक बनाने का, या फिर मैं कहूँ पंजाबी ढाबा स्टाइल पालक बनाने का क्या असली तरीका है। सबसे पालक के साथ हमने कुछ मूंगफलियाँ, हरी मिर्च, लाल मिर्च, लहसुन, अदरक, थोड़ी हल्दी और टमाटर उबलने के लिए डाला है। इसमें हम थोड़े से काजू भी डाल सकते हैं और पानी के अंदर इसको हमने हल्दी के अंदर उबालना है। एक आपको अच्छा इसको बॉयल दिलाना होगा और पानी लगभग 2 लीटर के आसपास डाल रहे हैं ताकि ये अच्छे से बॉयल हो। आप पानी की क्वांटिटी कम ज़्यादा अपनी पालक की क्वांटिटी से कर सकते हैं।